क्या आपको पता है सरस्वती नदी को हिंदुस्तान में सिर्फ एक ही जगह से देखा जा सकता है, उसके बाद वो पाताल में चली जाती है। जी हाँ, ये जगह है बद्रीनाथ से 3 किलोमीटर दूर हिंदुस्तान के प्रथम गांव मांडा। यहीं आप सरस्वती नदी के दर्शन कर सकते हैं। महाभारत के बाद पांडव इसी नदी को पार करके स्वर्ग की ओर गए थे। भीम ने नदी पार करने के लिए यहाँ एक पुल बनाया था, जिसे भीम पुल के नाम से जाना जाता है।